आपकी में हाज़िर है अक्सर औकात हर फर्द को इस चीज से वास्ता पड़ जाता है कि उसे कोई भेड़ या शहद की मक्खी या ततिया वगैरह कोई भी चीज इनमें से काट लेती है कहीं बाग में या घर में अमूमन तो ये जो जानदार हैं ये आम तौर पर ख़ुद से नहीं काटते इला ये कि इनको छेड़ा जाए बहरहाल कहीं पर अगर आपको इनसे वास्ता पड़ जाए और ये आपको काट लें तो कुछ फौरी फौरी इलाज और फौरी फ़ौरी चुटकले मैं आपको इसके इलाज के तौर पर बताऊँगा सबसे पहले तो अगर आपके पास कोई कागज़ पड़ा हुआ हो तो एक आम कोरा कागज़ जो है वो ले लीजिए और उसको लब पर लगाकर हल्का सा हल्का सा गीला कर लीजिए और जो जगह है वहाँ पर उसको ऐसे आप आ, आ, उसको रख दीजिए वो थोड़ी देर में वो उसको चूस लेगा वह, और कुछ सेकंड के बाद कुछ लम्हों के बाद जो है उसको उतार कर दूसरा कागज रख लीजिए अगर ऐसा नहीं है आपके पास माचिस पड़ी हुई है तो माचिस की जो तीली है उसका मिसाला आप ज़रा से पानी के अंदर घिसा कर उस मिसाले को वहाँ लगा लीजिए अगर ये भी दस्तियाब नहीं है तो आपके पास कोई लोहा मौजूद हो कोई खम्बा मौजूद हो कोई ज़रा रॉ फॉर्म में लोहा मौजूद हो तो उस अपना हाथ या अपनी उंगली या अपना चेहरा या जो भी जगह आपकी मुतासरा है उसको उस लोहे पर रगड़िए उस लोहे पर रगड़िए इन इससे भी जो है वो उसका गहर का असर ख़त्म हो जाएगा गुले दोपहर एक मशहूर पौधा है जिसके फूल आम तौर पर दोपहर को जोबन पर आते हैं और खिल जाते हैं पूरी तरह ये आम मिल जाता है आपको अगर ये कहीं आपको करीब जवर में नजर आए तो इसके फूल जो है उनकी पत्तियां उनको पीस कर उनका लेप कर लीजिए इससे भी जो भेड़ या शहद की मक्खी इनका जो है ये दरियाग का काम देगा और फौरी तौर पे उसका असर खत्म हो जाएगा एक चीज जो आखिर पे जाते जाते मफी मगज़ तुखम इमली इमली जो है आप जो खाते हैं उसका जो उसकी जो गुठली होती है जो उसका बीज होता है उसको थोड़ा सा पानी के अंदर घिस कर उसको अपनी उंगली के ऊपर उसका लेप कर लीजिए अगर आपके पास मौजूद हो उससे भी फौरी तौर पर इसका असर ख़त्म हो जाएगा और अगर ये कुछ भी ना हो आपको मट्टी का तेल दस्तयाब हो तो कोशिश कीजिए पहले जहाँ पे वो कांटा लगा है या उसका डंक है उसको कोशिश कीजिए कि निकाल लीजिए और उसके बाद मिट्टी के तेल की फरेरी ऊपर आप फेर दीजिए इससे भी इन जो इसका असर है इसके जहर का वो फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएगा ये याद रखिए कि ये सारे जो काम आपको मैंने बताए हैं ये फौरी फौरी करने वाले हैं मतलब आप विद इन अ टू थ्री मिनट विद इन फाइव मिनट ये जो आपको जितनी चीज़ें बताइए फौरी कर लेंगे तो जहर फैलेगा नहीं और यहीं से असर ख़त्म हो जाएगा जितनी देर आप करेंगे उसका असर का ख़त्म होना उतना ज़्यादा वक्त लेगा और तकलीफ़ भी जो है वो नस्बता ज़्यादा रहेगी मिलेंगे अगली वीडियो में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा अपनी राय से आगाह कीजिएगा